टाइपिंग को मुकम्मल तौर पर सीखने के बेसिकली 3 स्टेप्स हैं। स्टेप नंबर 1, कीबोर्ड को मुकम्मल तौर पर सही तरीके से याद करना है। स्टेप नंबर 2, अपने हाथों को कीज़ के ऊपर सीधा करना है। मतलब यह है किसी सॉफ्टवेयर के ऊपर, चाहे वो ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, अपने हाथों को नॉर्मल प्रैक्टिस देनी है जिससे आपके हाथ जो हैं वो ट्रेन हो जाएं। उसके बाद जो तीसरा स्टेप है, उस स्टेप में यह है कि आपने खुद की प्रैक्टिस करनी है। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा टाइपिंग स्पीड बढ़ेगी।